फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने Oppo F25 Pro एंड्रॉइड मोबाइल फ़ोन में जब भी आप अपने फ़ोन से कॉल करते हैं तो कॉल पे बात करते समय अगर आवाज़ नहीं जाती है तो इस प्रॉब्लम को आप सॉल्व कैसे कर सकते हैं। आज के इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूँ। तो चलिए यहाँ पे वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, कॉल पे बात करते समय अगर आवाज़ नहीं जा रही तो इसके सॉल्यूशन के लिए करना है क्या है। देखिए, सबसे पहले तो आपको अपने मोबाइल फ़ोन को एक बार ना रीस्टार्ट कर लेना है, ठीक है। अगला काम ये करना है कि आपके मोबाइल फ़ोन में ये फाइल का ऐप होता है, फाइल का ये ऐप ओपन करना है। इसमें ऐप के अंदर आपको नीचे की साइड ये ऐप्स का ये ऑप्शन आपको टैप करना है। अगले पेज में सबसे ऊपर आपको इस सिस्टम ऐप का ये ऑप्शन टैप करना है। अब आपको इस वाले पेज में ना नीचे की साइड एक ऑप्शन मिलता है एंड्रॉइड सिस्टम का ये ऑप्शन टैप करना है। अब आपको इस वाले पेज पे यहाँ पे स्टोरेज का ये ऑप्शन टैप करना है, ठीक है। अगले पेज में आप आपको नीचे की साइड ये क्लियर कैच पे टैप करना है। तो आपका कैच के सामने वाला डेटा ज़ीरो हो जाता है। अब आपको करना है क्या, अगला काम आपको जो है ना अपने मोबाइल फ़ोन का सॉफ्टवेयर आपको चेक करना है कि वो अपडेट है या नहीं है। इसके लिए पहले फ़ोन का इंटरनेट आपको चालू कर लेना है। इसके बाद फ़ोन का सेटिंग पेज ओपन करना है। सेटिंग पेज में सबसे ऊपर सर्च बार पे टैप करना है। यहाँ पे सबसे ऊपर सर्च बार में सॉफ्टवेयर आपको लिखना है। नीचे की साइड आपको सॉफ्टवेयर अपडेट का ऑप्शन आता है, इसे टैप करना है। अब आपको इस पेज पे कोई भी अपडेट का बटन या डाउनलोड इंस्टॉल अगर यहाँ पे लिखा हुआ दिखाई देता है तो उसे आपको टैप करके फ़ोन का सॉफ्टवेयर अपडेट कर लेना है, ठीक है। अब देखिए, अगला काम करना है क्या, आपके मोबाइल फ़ोन का नीचे की साइड जो छोटा सा माइक होता है उसे आपको हल्के हाथों से साफ कर लेना है। होता क्या है, मोबाइल फ़ोन के माइक में थोड़ी बहुत धूल मिट्टी जमा हो जाती है जिसके कारण सामने वाले पर्सन को आवाज़ नहीं जा पाती है, यानी कि हमारे फ़ोन से आवाज़ नहीं जा पाती है। तो दोस्तों, आपको ध्यान रखना है मोबाइल फ़ोन के माइक को ना हल्के हाथों से साफ करना है, ठीक है। अब दोस्तों, अगला काम करना है क्या, मोबाइल फ़ोन को ना रीसेट करना है। देखिए दोस्तों, मोबाइल फ़ोन को रीसेट आपको तब करना है जब मेरे बताए हुए पिछले प्रोसेस काम नहीं करते हैं, तब आपको फ़ोन को रीसेट करना है, अदरवाइज़ नहीं करना है। फ़ोन को रीसेट करने के लिए फ़ोन का आप सेटिंग पेज ओपन करिए, सबसे ऊपर आपको इस सर्च बार पे टैप करना है। यहाँ पे सबसे ऊपर सर्च बार में रीसेट आपको लिखना है। आपको नीचे की साइड ये ऑप्शन शो होता है इरेज़ ऑल डेटा फैक्ट्री रीसेट पे टैप करना है। अब आपको यहाँ पे इरेज़ ऑल डेटा पे टैप करना है, तो आपको यहाँ पे नीचे पेज आता है, इसमें आपको इरेज़ डेटा का ये ऑप्शन टैप करना है। इससे आपका फ़ोन जो है रीसेट हो जाएगा और आपके मोबाइल फ़ोन से जो आवाज़ नहीं जाती है, ये प्रॉब्लम आपकी सॉल्व हो जाएगी। लेकिन फ़ोन को रीसेट करने से पहले ना 2 बातों का ध्यान रखना है। पहली बात ये ध्यान रखनी है, आपके फ़ोन में जितना भी डेटा है, सारा डेटा आप किसी भी दूसरे फ़ोन में ट्रांसफ़र कर लीजिए या आप अपने फ़ोन के डेटा का बैकअप ले लीजिए। दूसरी बात ये ध्यान रखनी है, आपके फ़ोन की जीमेल आईडी और उसका पासवर्ड आपको पहले से नोट करके रखना है। ये 2 काम आपको पहले करने हैं, उसके बाद फ़ोन को रीसेट करना है, ठीक है? तो मेरे बताए हुए सारे प्रोसेस आप यूज़ करेंगे तो इससे आपकी ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी, ठीक है?